नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप अच्छे होंगे। तो आज का ब्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ बाटी चोखा बनाने से। मैं आज बाटी चोखा बना रही हूँ जो कि मैं गैस पर बनाऊंगी, लेकिन देखने में बिल्कुल लगेगा कि आप आग पर बनाई हुई हैं। देखने में भी लगेगा और खाने में भी उसका टेस्ट बिल्कुल लगेगा कि जैसे ये आग पर बना हुआ है। तो बस मैं वही आपको इस ब्लॉग में दिखाऊंगी। आप पूरा ब्लॉग वॉच करिए, देख के आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए, बाटी में भरने के लिए सबसे पहले मैं सत्तू तैयार कर ले रही हूँ। यहाँ पर मैं सत्तू ली हूँ, प्याज, अदरक, लहसुन, हरा मिर्चा, अजवाइन, ये देखिए मंगरेल, इन सारे मिश्रण को मैं इसमें मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद इसमें मैं चाट मसाला डाल रही हूँ। चाट मसाला डालने के बाद मैं इसमें कसूरी मेथी, जो कि उसको भी थोड़ा सा हाथ से क्रश करके डालूंगी। उसके बाद इसमें नमक ऐड करूंगी। नमक स्वाद अनुसार ऐड करिए आप। ये देखिए, फिर मैं तेल डाल के इन सारे मिश्रण को मिक्स करूंगी। ये तेल जो है मेरा अचार का तेल है, क्योंकि अचार का तेल डालने से टेस्ट और भी बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहें तो अचार का तेल, या फिर नहीं है तो वैसे भी तेल डाल सकती हैं, लेकिन अचार का डालने से टेस्ट थोड़ा और भी अच्छा लगता है। इस तरीके से मेरा तो सत्तू तैयार हो गया है। अब मैं बाकी तैयारी कर लेती हूँ। सत्तू तो बन के तैयार हो गया है। अब मैं आगे चोखा की तैयारी कर रही हूँ। ये देखिए, चोखा बनाने के लिए मैं बैगन भून रही हूँ, जो कि मैं आग पे नहीं भून रही हूँ, गैस पे भून रही हूँ। लेकिन देखने में और खाने में बिल्कुल जैसे लगेगा ये आग का है। आग का भुना हुआ है। आग वाला तो बहुत ही टेस्टी लगता है। इसी तरीके से गैस पर बैगन और टमाटर को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, जैसे लग रहा है बिल्कुल आग में भुना हुआ है, और खाने में टेस्ट भी बिल्कुल आग वाला ही लगता है। बहुत ही आसानी से ये भुन जाता है गैस पर। ये देखिए, जाली भी इस तरीके से मार्केट में एकदम आसानी से मिल जाता है। इस जाली पर अगर हम रख के भूनते हैं तो एक साथ कई सारा रख लेते हैं, इसीलिए जाली पर बहुत ही आसानी से भुना जाता है। उधर मैं चोखा के लिए अदरक, लहसुन, मिर्चा को दरदरा कर ली हूँ मिक्सर में। ये देखिए, मैं आलू भी किस तरीके से बॉईल की हूँ आपको दिखा रही हूँ। आलू को सबसे पहले एकदम छील के अच्छे से धो लेती हूँ, फिर कुकर में डाल के सिर्फ तेल डाली हूँ, पानी ज़रा भी नहीं डाली हूँ। एक सीटी लगाने पर ये आलू अच्छे से बॉयल हो जाता है। ये देखिए, जैसे लग रहा है कि ये आग में भुना हुआ है। मैं उसको शूट नहीं कर पाई, इसलिए आपको नहीं दिखा पाई, लेकिन मैं किसी ब्लॉग में ज़रूर दिखाऊंगी आपको। सबसे पहले बैगन को एकदम अच्छे से छील लेते हैं। ये देखिए, कितनी आसानी से इसका छिलका निकल जा रहा है, जैसे लग रहा है मैं आग पर भून कर लाई हूँ। बस इसी तरीके से बैंगन और टमाटर का छिलका एकदम आसानी से निकाल देते हैं। फिर उसके बाद चोखा बनाऊंगी मैं। टमाटर और बैगन को छील के सब कुछ मिलाकर चोखा तैयार करूंगी, और मैं इसी ब्लॉग में आपको बहुत ही कुछ दिखाने वाली हूं। तो आप पूरा ब्लॉग मेरा वॉच करिए, देखिए। बैगन टमाटर अच्छे से छील ली हूँ। अब चोखा बना रही हूँ मैं। इसमें आलू, बैगन, टमाटर, इन सबको एकदम अच्छे से मिक्स कर लूँगी हाथ से। फिर इसमें अदरक, लहसुन, मिर्चा जो मैं दरदरा की थी वो डाल रही हूँ। फिर नमक डालूँगी, तेल डालूँगी, नमक स्वाद अनुसार डालना है। इन सबको मिलाकर अच्छे से फेंट लूँगी, मिक्स कर लूँगी। इस तरीके से मेरा चोखा बनके रेडी हो गया है। आप इसमें प्याज और हरा धनिया भी मिक्स कर सकती हैं, जो कि मैं बाद में मिक्स करूँगी। चोखा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा बना है। अब मैं
बाटी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। सबसे पहले पानी रख दी हूँ बॉयल होने के लिए। उसके बाद मैं बाटी बना रही हूँ, जो कि ये सादा बाटी है, सत्तू वाला नहीं है। सबसे पहले मैं सादा बाटी बना ले रही हूँ, उसके बाद सत्तू वाला बनाऊँगी, क्योंकि मेरे घर में बहुत से लोगों को सत्तू वाला बाटी नहीं पसंद है। इस वजह से मैं दोनों बाटी बनाऊँगी। सबसे पहले सादा बनाऊँगी, उसके बाद मैं सत्तू वाला बाटी बनाऊँगी। इस तरीके से सारे बाटी बना लूँगी। इधर मेरा पानी भी एकदम अच्छे से खौल रहा है। अब मैं सारे पानी में डाल के एकदम अच्छे से बॉयल करूँगी और बीच बीच में इसको घुमाती भी रहूँगी ताकि नीचे पेंदी में ना लगे। सारे बाटी को मैं पानी में डाल दी हूँ। अब मैं इसको खौलने के लिए ढक दूँगी ताकि अच्छे से बॉयल आ जाए जब ये खौलने लगेगा। अब मैं सत्तू वाला बाटी भरूंगी। ये देखिए सत्तू वाला बाटी भर के मैं रेडी कर ले रही हूँ। अभी सादा वाला बाटी मेरा बॉयल हो रहा है। बस जब बॉयल हो जाएगा तो उस बाटी को निकाल के इस बाटी को उसमें डालूंगी। इस तरीके से गोल गोल करके इसके अंदर सत्तू भर के इसका मुंह अच्छे से बंद कर दूंगी ताकि पानी में डालने से ये खुले नहीं और बनके एकदम अच्छे से रेडी हो जाए। इधर मेरी देवरानी भी मेरे साथ लगी हुई है। हम दोनों लोग मिलके बाटी चोखा बना रहे हैं। ये देखिए बड़े ही अच्छे से ये भी बनाकर उसमें सत्तू भर रही है और भर के एकदम अच्छे से इसका मुंह बंद करना है ताकि पानी में ये खुले नहीं। इसी तरीके से बाटी चोखा हमारा बनके तो रेडी हो रहा है। आप भी अपने घर ट्राई कर सकती हैं, बाटी चोखा का मज़ा ले सकती हैं अपने घर बनाकर। ये देखिए बाटी मेरा अच्छे से बॉयल हो गया है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। निकालने के बाद उसी पानी में दूसरे बाटी को डालूँगी। पानी चेंज नहीं करना है क्योंकि ये पानी खौल रहा है, इस वजह से इसी पानी में दूसरे बाटी को डाल दूंगी। सत्तू वाला बाटी मेरा बनके रेडी हो गया है। अब मैं उसी पानी में इन सारी बाटी को डाल दूंगी। अब इसको भी एकदम अच्छे से बॉयल कर लूँगी। बाटी चोखा खाना तो हर किसी को अच्छा लगता है। सर्दियों में तो इसका ये खाने में और भी मज़ा आता है। तो आप लोग भी बाटी चोखा बनाएं अपने घर और मुझे बताएं कि आप लोग किस तरीके से बनाती हैं। मेरा तो तरीका यही है, बहुत लोगों का तरीका कुछ अलग होता है। वह आप मुझे कमेंट करके बताइए ताकि मैं आपके भी नए नए तरीक़ों को जानूं और सीखूं। देखिए इसको भी बीच बीच में घुमाते रहना है ताकि ये नीचे पेंदे में ना लगे। अब मेरा बाटी तो बॉयल हो गया है, बनके रेडी हो गया। ये कैसे बॉयल होता है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए एक बाटी हम बाहर निकाल के चाकू उसमें डुबाएंगे। अगर चाकू में कहीं नहीं लगा है तो आप समझ लीजिए बाटी एकदम अच्छे से बॉयल हो गया है। अब मैं कढ़ाई में तेल डाल रही हूँ। तेल डाल के तेल थोड़ा लाल हो जाएगा तो उसमें जीरा डालूँगी। जीरा भी थोड़ा लाल हो जाए, चटकने लगे तो बस उसमें सारे दो दो चार चार बाटी करके डाल दूँगी और इसमें तेल में एकदम अच्छे से फ्राई कर लूँगी। ये एकदम अच्छे से फ्राई हो जाता है तो देखने में बिल्कुल जैसे लगता है कि आग पे सेका हुआ है। आप चाहें तो देसी घी भी डाल सकते हैं। देसी घी डाल के फ्राई करना वो भी सही ऑप्शनल है। एक एक बाटी उलट पुलट करके इसको एकदम अच्छे से लाल कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें घी या तेल डाल के छानने की ज़रूरत नहीं, बस ज़रा सा आप डाल के एकदम अच्छे से इसको फ्राई कर लीजिए। इस तरीके से करने से बिल्कुल जैसे लगता है कि आग पर भुना हुआ है। ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो रहा है और देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है।
इसी तरीके से उलट पलट के बिल्कुल आप इसको ब्राउन कर लीजिए। देखिए कैसे सुनहरा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब एक एक करके मैं बाटी को निकाल लूँगी। जो नहीं अच्छे से फ्राई हुआ है उसको फिर से फ्राई कर लूँगी। इसी तरीके से एक एक करके निकाल लूँगी। अब तो मेरा बाटी चोखा बनके तैयार हो गया है। ये देखिए बिल्कुल जैसे लग रहा है आग पे मैं भून के लाई हूँ। देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। बाटी चोखा दोनों बनके तैयार हो गया है। बाकी बाटी भी मैं इसी तरीके से फ्राई की हूँ। देखिए जैसे लग रहा है कि आग में भुनी हुई हूँ। खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। बिल्कुल लगता है आग वाली फीलिंग कि मैं आग पे बनाई हुई हूँ वही खा रही हूँ। इस तरीके से आप भी अपने घर बनाइए। अब मैं इधर आपको खांसी का घरेलू दवा बनाना दिखा रही हूँ। ये देखिए सबसे पहले अदरक को इस तरीके से कद्दूकस कर लेते हैं। कद्दूकस करने के बाद फिर इस अदरक का मैं रस निकालूंगी। ये देखिए कपड़ा एकदम बारीक सा कोई पतला सा ले लीजिए, क्योंकि कपड़े से अगर इसका रस निकालेंगे तो एकदम अच्छे से निकल जाता है। छन्नी वगैरह से इतना अच्छा नहीं निकलता है। अब देखिए मैं इसका रस एकदम अच्छे से निचोड़ के निकाल लूँगी। फिर इसमें थोड़ा सा गुड़ मिलाऊंगी। गुड़ मिलाकर इसमें ज़रा सा नमक डालूंगी और ज़रा सा गुड़ डालूंगी। इन सबको मैं थोड़ा गरम कर लूँगी। गरम करके, क्योंकि ठंडा नहीं पिलाया जाता है, थोड़ा गरम कर लूँगी। फिर इसमें गुड़ भी घुल जाता है अच्छे से। फिर मैं इसे अपने बेटे अभिराज को पिलाऊंगी। इसको पीने से उसका खांसी बिल्कुल सही हो जाता है। अगर आपका भी बच्चा खांसी का दवा नहीं पी रहा है तो आप इसी तरीके से घरेलू बनाकर उसके पिलाइए। यकीन मानिए खांसी में बहुत ही आराम मिलता है। पीने में थोड़ा कड़वा लगता है लेकिन आराम बहुत मिलता है। मेरा ब्लॉग यहीं तक है। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं और लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय बाय।